हेलो फ्रेंड्स, आज मटन किए रांधुचंती आपण देखंतु। हाय फ्रेंड्स। तो एबे चुली उपरे बसी आलू भजा हो गलानी। एपटे मटन मैरिनेट होके अच्छी घंटे पाखापाखि हम दही हलदी तेल लुण सब पकाई मैरिनेट कराई। एपटे मसला भी रेडी अच्छी, पियाज कटा, ये गरम मसला। आउ गोटे कथा आपन कहूँ मटन मुझे रांधेनी। आप भावुवे जे मैडम कहीं मटन रांधुना, मुझे मटन रांधेनी कहीं मु मटन भल रांधि पारे। मसला रेडी हो गलानी ना। हाँ एबे एबे कौन करिवो? एबे मटन पड़िबो। एबे मटन कषा चलची। मटन नु पानी मारिया पे एबे ढांकी दिया जिवो। एउ आंच पूरा स्लो करिकी मटन भितरे जो आइंस पानी थाए सेटा मरिबो। मांस रेडी देखंतु, पूरा सिझी जाइछि।